नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शीतल पांडे और आप देख रहे हैं चर्चा आज। देखिए देश दुनिया की तमाम खबरें सच्चे और तीखे तेवरों के साथ। तब तक के लिए नजर डालते हैं आज के अहम खबरों पर। उत्तराखंड में लगातार हो रही मूसलाधार बारिश ने पहाड़ी जिलों में तबाही मचा दी है। रुद्रप्रयाग जिले के बरेत गांव और छेनागाड़ क्षेत्र में बादल फटने की घटना से अफरा तफरी मच गई। हादसे में करीब 30 से 40 परिवार गधेरे के बीच फंसे हुए हैं, जबकि मवेशियों के नुकसान की भी आशंका जताई जा रही है। तहसील बसुकेदार के बड़ेत डूंगर तोक क्षेत्र में बादल फटने से भारी मलबा आ गया, जिससे स्थानीय लोगों को भारी नुकसान पहुंचा है। जिला प्रशासन ने तुरंत राहत और बचाव कार्य शुरू कर दिया। जिलाधिकारी प्रतीक जैन आपदा नियंत्रण कक्ष से राहत दलों के संपर्क में और हर गतिविधि की निगरानी कर रहे हैं। एनएच लोक निर्माण विभाग और पीएमजीएसवाई की टीमें मलबे से बंद रास्तों को खोलने में जुटी हैं। प्रभावित गांवों तक पहुंचने के लिए वैकल्पिक मार्गों की पहचान की जा रही है और एनडीआरएफ सहित प्रशासन की टीमें तेजी से राहत व बचाव कार्य में लगी हैं। वहीं बागेश्वर में 76 मिमी बारिश दर्ज की गई, जिससे सरयू और गोमती नदियों का जलस्तर खतरे के निशान के करीब पहुंच गया है। चम्पावत, चमोली और टिहरी में भी भारी बारिश के कारण सड़कों पर भूस्खलन हुआ, जिससे यातायात बाधित हुआ है। पिथौरागढ़ जनपद में लगातार हो रही भारी बारिश एवं खराब मौसम की स्थिति को देखते हुए समस्त विद्यालयों तथा आंगनबाड़ी केंद्रों में आज अवकाश घोषित किया गया। वहीं मौसम विभाग ने देहरादून, बागेश्वर, हरिद्वार, नैनीताल समेत 13 जिलों में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया। प्रशासन ने लोगों से सतर्क रहने और नदी नालों से दूर रहने की अपील की है। अनिल गुप्ता की दिल्ली से रिपोर्ट।